अस्सलाम वालेकुम गाइस मैं हूं अवैस। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अवैस ऑटो इलेक्ट्रिशियन। गाइस ये गाड़ी है जीप, अमेरिकन गाड़ी है। इसमें फ़ॉल्ट ये है, जब हम गाड़ी को सेल्फ लगाते हैं गाड़ी क्रंक नहीं करती। तो इस वीडियो में इस फॉल्ट को क्लियर करेंगे। तो मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें गाइस, जब हम इसे सेल्फ लगाते हैं तो मीटर में सारी लाइटें ये गायब हो जाती हैं। ये देखें, ये देखें, ये हम सेल्फ लगाते हैं तो मीटर में सारी लाइटें चले जाती हैं। तो हम सबसे पहले इसे स्कैनर लगाएंगे। स्कैनर लगाकर हमें फॉल्ट क्लियर हो जाएगा इसमें क्या फ़ॉल्ट आ रहा है। गाइस मैं आपको सबसे पहले क्लियर करा दूं, इस सूरत में 2-3 फॉल्ट आते हैं। पहला फॉल्ट ये होता है इसका सलम मोटर, जिसे हम सल्फ कह देते हैं, वो ख़राब हो तो फिर भी गाड़ी यही मसला करेगी। दूसरा इसमें जो सरफ होता है, जो सप्लाई की तार जाती होती है करंट की, अगर उस तार में करंट ना आता हो तो फिर भी गाड़ी यही मसला करेगी। तो हम इसे सबसे पहले स्कैनर लगा कर चेक कर लेते हैं इसमें क्या फ़ॉल्ट कोड आ रहा है, तो बाद में उस पर काम करेंगे हम। तो गाइस सबसे पहले डायग्नोस में जाएंगे, कंट्रोल यूनिट में जाएंगे, और इधर से जाएंगे पावर ट्रेन में, और इंजन यूनिट में जाएंगे, तो रीड कोड में जाएंगे। तो ये देखें गाइस, इसमें नो फॉल्ट कोड डिटेक्ट आ रहा है, तो इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। तो गाइस हम बाहर जाकर इसे चेक करेंगे इसमें क्या मसला है। तो गाइस ये देखें मैं बाहर आ गया। तो गाइस मैंने बाहर आके फॉल्ट को पकड़ लिया है, तो मैं आपसे शेयर करता हूँ। ये देखें, आपको ये तार नज़र आ रही होगी, येलो फ्यूज़ में जा रही है। तो ये फ्यूज़ येलो है हमारा सल्फ का। तो ये किसी चीज़ को, एक्स्ट्रा चीज़ को दी हुई है, किसी चीज़ को करंट दिया हुआ है चलाने के लिए। तो ये बहुत गलत बात है। ये देखें, जब मैं इसे लाता हूँ तो हमारा मसला क्लियर हो जाता है। तो मैं आपको फ्यूज़ बक्से के कवर से क्लियर करा देता हूँ ये कौन सा फ्यूज़ है। तो गाइस ये देखें, आपको मैं ये नीचे चलता हूँ। ये तो गाइस ये लिखा हुआ है M27, ये आपको नज़र आ रहा है M27। ये फ्यूज़ बनता है ये वाला। तो ये किसी ने इसे एक्स्ट्रा तार दी हुई है जिसकी वजह से मसला आ रहा है। तो हम इस तार को उतार देंगे। तो मैं आपको ये बात बिल्कुल नहीं सही है, ऐसे नहीं तार डालनी चाहिए। तो ये किसी ने ये तार ऐसे डाली है तो ये मसला आने लग गया है गाड़ी में। तो मैं इधर से आपको क्लियर करवा देता हूँ ये कौन सा फ्यूज़ है, किस चीज़ का है। ये लिखा हुआ जी M27। ये देखें IG अग्निशन का फ्यूज़ है ये। जैसे ही मैं इसे हिलाऊंगा तो ये हमारा मसला क्लियर हो जाएगा। तो मैं अंदर जाकर आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, जैसे ही अब मैं गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो मैं अब इसे सेल्फ लगाता हूँ। ये देखें गाइस, जैसे ही मैंने गाड़ी को स्टार्ट किया तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है, ये आपको नज़र आ रहा है। जैसे ही मैंने आगे सेल्फ मारा तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इसे मैं बंद करूँगा और अब फिर स्टार्ट करूँगा तो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस ये देखें, आप देख रहे हैं हमारी गाड़ी क्लियर हो गई है। तो अब मैं आपको चेक करवाऊँगा बाहर जाके। जैसे मैं फ्यूज़ को हिलाऊँगा तो हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। तो मैं आपको वो भी चेक करवा देता हूँ बाहर जाके। गाड़ी बंद करते हैं तो बाहर जाते हैं। ये देखें, जैसे मैं इसे हिलाऊँगा, हिला कर जाके गाड़ी स्टार्ट करूँगा तो हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। इसमें यही फॉल्ट था, तो मैं बाद में इसे क्लियर कर दूँगा। ये देखें गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो इसमें यही फॉल्ट था। तो गाइस मैं अब इसे तार को अच्छी तरह क्लियर कर दूंगा। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, और मुझे इजाज़त दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।